इस कलयुग की आयु 4,32,000 वर्ष है। 4,32,000 वर्ष का कलयुग है। इसके 4 चरण हैं। पहले चरण में मनुष्य की आयु 100 वर्ष, दूसरे चरण में मनुष्य की आयु 50 वर्ष, तीसरे चरण में 25 वर्ष और चौथा चरण जब घोर कलयुग आएगा तब मनुष्य की आयु केवल 12.5 वर्ष बचेगी। शनि का जितना बड़ा वृक्ष होता है उतनी तो उसकी लंबाई होगी। 2-3 साल की उम्र में दादा दादी बन जाएगा। उस समय जब कलयुग के 10,000 वर्ष शेष बचेंगे तब भगवान उत्तर प्रदेश के संभल नामक ग्राम में कलिकी के रूप में विष्णु यश नामक ब्राह्मण के अवतार लेकर आएंगे और आत्ताइयों का वध करके पुनः भगवान धर्म की स्थापना करेंगे और पुनः सतयुग की प्रार्थना करेंगे।